हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू चैनल। तो आज आपको और एक नया वीडियो लेके आए हैं। तो इस वीडियो में आप लोग देख पा रहे हैं जो ई रिक्शा है उसका मोटर में बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। तो ये कैसे हम सॉल्व करते हैं उसके बारे में आपको पूरा दिखाएंगे। ये देखिए, बहुत साउंड आ रहा है मोटर में। तो इसके लिए हम पहले इस मोटर को पूरा ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखेंगे इसका प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो देखिए, बहुत सारा साउंड आ रहा है अंदर। तो इसको पहले ओपन करेंगे। पहले ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको पता चल जाएगा कहाँ पर इस प्रॉब्लम है। ये देखिए, इस बियरिंग में शायद प्रॉब्लम है। ये बियरिंग तो बराबर है, दूसरा बियरिंग भी चेक करेंगे। अभी देखिए, इस बियरिंग में देखिए बहुत सारा स्क्रैच हो गया और बॉल का भी वैसे ही प्रॉब्लम है। तो पता चल गया जो मोटर का साउंड है वो बियरिंग की वजह से ही हुआ है। तो उस बियरिंग को हटा देंगे। हटाने के बाद ये अभी देखिए नया बियरिंग इसमें डाल दिए। इसके बाद फिर से दोबारा पूरा सेट कर देंगे। अभी देखिए पूरा इसको सही तरह से जैसे था पूरा सही तरह से इसको सेट कर देंगे। सेट करने के बाद चेक करके देखेंगे वो जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है कि नहीं। पहले मोटर को पूरा अच्छी तरह से सील कर देते हैं। अभी देखिए, जो साउंड का प्रॉब्लम था वो अभी नहीं है, सॉल्व हो गया। फिर पूरा इसको गियर बॉक्स से कनेक्ट कर देंगे। अभी देखिए, जो पहले जो साउंड आ रहा था वो साउंड अभी नहीं है। पूरा इसको चला के भी देख लेते हैं। देखिए, और साउंड नहीं है। इसी तरह आप लोग अगर वीडियो चाहिए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए।